इधर आए करो एक बार रस्सी छोड़ के। इसमें वॉइस रिकॉर्ड भी होता है, ठीक है? ओके शुरू करें, राइट? जय माता दी। जय माता दी। कोई नहीं, कुछ जाना कोई नहीं। ओके, गेट डाउन हो जाओ भैया, बहुत। स्टॉप। ओके, कम बैक। आराम से घबराओ मत, आराम। घबरा कर नहीं रहे भैया, घबराने लग रहा कुछ मेरे को। कुछ नहीं, ऐसे ही पानी आएगा, ज्यादा घबराना नहीं भैया, ठीक है? भैया समय कितना को पानी होगा? देख के जगह में ऐसा रहता, 10, 15, 45, 40। तो पत्थर निकले ना, ये दिक्कत है, वरना तो स्केट तो चले जाओ। वही ना भैया, तभी इसको टेक्निकल रिवर बोलते हैं इस जगह पे। ऋषिकेश में ऐसा है कि पानी ज़्यादा है और पत्थर नहीं है। साले एक बार नीचे आ जाए ना, फट जाती है, ये उल्टी हो जाए, आदमी नीचे आ जाए। हाँ, मतलब आपको राह पलट के ट्राई किया है, मतलब आपने। अब आएगी लेट डाउन, है ना? आएगा थोड़ा पानी डाउन आएगा। ओके, गेट डाउन। ओके, कम बैक। गेट डाउन बोलता है ना मैडम जी, अपना हैंड इधर मत हिलाओ, कान में पानी घुसता है, सीधा रखो। ये तो ज़्यादा दिक्कत हो रहा ना, दोनों हाथ ऐसा भी रख सकते हो। हाँ, अभी नहीं, आगे। इसमें क्या है? मैं बता दूंगा, कब आएगा मैं बता दूंगा। देखो वो वाला खुला वहाँ होगा। बिल्कुल भाई, वही होगा। वो बढ़िया वाला होगा, वो पहला बढ़िया है। जिससे तो लेके आया था, मैंने क्यों कहना, पागल करता हूँ मैं। जिसने एक बार किया उसको पता लग जाता है। पत्थर के बाद भाई बता देंगे। ओके, गेट डाउन।